हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करते हैं कि अच्छा होंगे। तो आइए देखते हैं वीडियो में जो चार्जिंग प्रॉब्लम था उसे हम सॉल्व करेंगे। तो इस मोबाइल को फटाफट हम ओपन करेंगे। इसके बाद हम इस पर देखेंगे जो चार्जिंग पिन है ख़राब हो चुका है इसमें, तो हम लोग बदलेंगे उसे। तो दोस्तों ये ओपन हो चुका है और बॉडी से हम बाहर निकालेंगे किट को। दोस्तों देख पा रहे होंगे आप लोग। तो दोस्तों हम पिन को बाहर निकालेंगे। शोल्डर से हम गर्म करके पिन को हम बाहर निकालेंगे। तो गाइस देख रहे होंगे हम पिन को बाहर निकाल रहे हैं और बाहर पिन निकल चुका है। तो पिन निकल चुका है दोस्तों, और हम इस पे दूसरा पिन नया डालने वाले हैं, देख पा रहे होंगे। तो दोस्तों पिन को हम बैठाएंगे उस पे, जो पिन है उसे। और इस पे देखेंगे कि क्या चार्ज उठा रहा है कि नहीं, क्या वोल्ट आ रहा है इस पे। तो दोस्तों हम पिन को बैठा रहे हैं, बैठा दे रहे हैं। दोस्तों देख पा रहे होंगे हम मोबाइल का चार्जिंग पिन कंप्लीट हो चुका है और इसको हम चेक करेंगे। तो हम अच्छी तरह से उससे सोल्ड कर दे रहा हूँ ताकि उखड़े ना और ख़राब ना हो। तो उसे हम अच्छी तरह से सोल्ड कर दे रहे हैं। देख पा रहे होंगे। तो दोस्तों देख पा रहे होंगे कंप्लीट हो चुका है। हम देखेंगे चार्ज पिन लगा के इस पे चार्ज हो रहा है कि नहीं। तो दोस्तों नाप भी रहे हैं। तो दोस्तों ये फाइनली हो चुका है और इसको हम बॉडी में सेट कर देते हैं और ये कंप्लीट हो चुका है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक और शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा, और फिर मिलेंगे ऐसा ही वीडियो में। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। नमस्कार।